तो भैया मेरा नाम है आदित्य। अगर बात आ जाए इंडिया में सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल गाड़ी की लेने की या मिडिल क्लास की सबसे पहली पसंद या पहली गाड़ी जिनकी भी होती है सबसे पहले तो सबसे पहली पसंद आती है अल्टो K10, वो भी कम प्राइस में, जो कि सारे इंडियंस को पसंद आती है क्योंकि कम प्राइस में ज़्यादा फ़ायदा आपको अल्टो K10 आपको करा के दिखाती है। तो आज मैं इसी के सामने खड़ा हुआ हूँ। आज मेरे सामने खड़ा हुआ है VXI प्लस वेरिएंट अल्टो K10 को, तो इसी का आज मैं रिव्यू बनाने वाला हूँ। सबसे पहले बात करी जाए चाबी से, तो चाबी सबसे पहले देखी जाए तो बिना सेंटर लॉकिंग के चाबी नहीं आती है। एक आपको मिल जाएगी सेंटर लॉकिंग के साथ और दूसरी मिल जाएगी आपको विदाउट सेंटर लॉकिंग, जो कि अच्छी बात है। कंपनी सेंटर लॉकिंग प्रोवाइड करा रही है तो अच्छी बात है। सामने की तरफ से बात करी जाए तो मारुति का आपको सुजुकी का लोगो मिल जाएगा सामने की तरफ क्रोम में। लेफ्ट साइड बात करें तो आपको हेलोजन लैंप्स, इंडिकेटर हेलोजन में और ऐसा कुछ मिल जाएगा आपको डिज़ाइन। DRL इसमें आते नहीं है क्योंकि कम प्राइस में जितनी ज़्यादा कॉस्ट कटिंग कंपनी कर पाती है उतनी कंपनी करती है। जितना ज़्यादा फायदा कम कस्टमर को हो सके उतना कस्टमर को आती है। सामने की तरफ आपको मैट की तरफ ग्रिल मिल जाएगी और अंदर आपको दिख जाएगा बड़ा सा रेडिएटर और बीच में आपको मिल जाएगी नंबर प्लेट जहाँ पर K10 लिखा हुआ है, क्योंकि शोरूम में खड़ी हुई है इसलिए K10 लिखा हुआ है। तो साइड की तरफ से बात करी जाए तो फेंडर पे आपको इंडिकेटर मिल जाता है क्योंकि कम प्राइस में इसका 5 लाख रुपए एक्स शोरूम प्राइस है, तो 5 लाख रुपए में आपको फेंडर पे इंडिकेटर मिल रहा है, वो ही अच्छी बात है। यहाँ पे साइड में मिल जाएगा ORVM, वो भी मैट में। नीचे की तरफ बात करें तो आपको मिल जाएगा ब्लैक कलर में स्टील रिम्स, उसके ऊपर मिल जाएगा आपको व्हील कैप्स कंपनी प्रोवाइड करा रही है। साथ में आपको मिल जाएंगे JK टायर्स की कंपनी प्रोवाइड करा रही है आपको टायर्स, वो स्टील रिम्स के साथ प्रोवाइड करा रही है। साथ में आपको व्हील कैप आपको कंपनी दिलवा के देगी। साथ में अगर आपको टायर की साइज़ की बात की जाए तो 145 80RR 13 इंच के पतले टायर मिलते हैं, जो कि बड़े पतले से लगते हैं पर इस गाड़ी पे सूट भी यही करते हैं। साइड में बात करी जाए तो यहाँ पर आपको मिल जाता है फुल लीड 35 लीटर की फ्यूल कैपेसिटी के साथ आपको मारुति की K10 इंडियन मार्केट में दौड़ती हुई दिख जाती है। पीछे की तरफ से बात करें तो यहाँ पर मिल जाते हैं आपको टेल लाइट हेलोजन में ही आपको मिल जाएंगे सारे बल्ब्स, क्योंकि कम प्राइस में जो चीज़ मिल सकती है वही प्रोवाइड कर रही है कंपनी। पीछे की तरफ बात करें तो पीछे की तरफ यहाँ पर मिल जाएगा आपको अल्टो K10 की बैजिंग। यहाँ पर मिल जाएगा आपको सुजुकी का लोगो और डिक्की खोलने के लिए एक बटन, क्योंकि इसमें आपको सेंसर वाला बटन मिलता नहीं है नीचे की तरफ, क्योंकि कम प्राइस में ज़्यादा फायदा चाहिए तो इसलिए आपको कम प्राइस में गाड़ी चाहिए इसलिए आपको प्रोवाइड होता नहीं है। यहाँ पर आपको मिल जाता है बूट खोलने के लिए बटन और 2 पीछे पार्किंग सेंसर आपको प्रोवाइड करा रही है कंपनी। राइट तरफ में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है, VXI प्लस की बैजिंग कोई भी आपको मिलती नहीं है। पीछे की तरफ से ये आप पार्सल ट्रे देख सकते हैं कि पार्सल ट्रे अवेलेबल है और साइड में से ऐसे दोबारा से दिखती है। अगर बूट की बात करें तो अंदर से मैं आपको बूट खोल के दिखाता हूँ कैसा बूट मिलता है। और सबसे पहले अंदर की बात कर लेते हैं, अंदर क्या क्या मिलता है आपको, उसके बाद मैं आपको बाहर से बूट दिखाई दूंगा। कॉकपिट की बात करी जाए तो ऐसा कुछ कॉकपिट मिल जाता है। अंदर की तरफ चाबी ऐसी मिल जाती है, तो चाबी लगाने के लिए आपको साइड में मिल जाता है, क्योंकि की पुश स्टार्ट बटन तो आपको टॉप मॉडल में ही मिलता है, इसलिए आप यहाँ पर साइड में मैं अगर चाबी लगा के आपको ऑन करके दिखाऊं गाड़ी तो कैसा कि आपका कॉकपिट मिलता है। सबसे अच्छी बात अगर बात करी जाए तो आपको इंफोटेनमेंट स्क्रीन 5 लाख एक्स शोरूम में मिल जाएगी। साथ में आपको स्पीकर भी कंपनी प्रोवाइड करा रही है, तो ऐसा कुछ आपको इंटीरियर मिल जाता है इस गाड़ी में। और साथ में बात करी जाए तो गेट से बात करी जाए, AC की मैं पहले बंद करता हूँ ताकि आपको आवाज़ ना आए, AC में बंद कर देता हूँ। साइड से बात करी जाए तो साइड में आपको मिल जाएगा ऐसा कुछ डोर जहाँ पे कोई भी सॉफ्ट टच चीज़ नहीं है, हार्ड प्लास्टिक में आपको सब कुछ मिल जाएगा। नीचे की तरफ बात करी जाए तो एक आपको बोतल होल्डर मिल जाएगा, क्रोम में आपको गेट खोलने के लिए मिल जाएगा और ऐसा कुछ लुका जाता है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा गेट खोलते टाइम स्पोर्ट के लिए बटन। साइड में बात करी जाए तो यहाँ पर आ जाएगी आपको डंडी मिल जाती है ORVM को एडजस्ट करने के लिए, क्योंकि इस तरफ आपको कोई भी बटन नहीं आता ऑटोमेटिक एडजस्ट करने के लिए। इस तरफ आ जाता है आपको एक AC वेंट, जो कि पुरानी स्विफ्ट में जैसा मिलता था वैसा उस टाइप में मिल जाएगा आपको 3 से बटन, ताकि आपको पता चल जाए कि यहाँ से दबा के आप इसको खोल सकते हैं और हवा ले सकते हैं अपनी ठंडी ठंडी। नीचे की तरफ बात करी जाए तो नीचे की तरफ आपको मिल जाता है ट्रैक्शन कंट्रोल का एक बटन मिल जाएगा और नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा लाइट एडजस्ट करने का बटन कि आपको कितनी दूर तक कैसी लाइट चाहिए। और नीचे की तरफ आपको और कोई भी बटन नहीं मिलेगा, क्योंकि कम प्राइस में ज़्यादा फायदे की गाड़ी है, इसीलिए इसमें आपको जितने कम फीचर हो सके उतने कम फीचर कंपनी ने प्रोवाइड कराए हैं। और इस तरफ मिल जाते हैं आपको बोनेट खोलने का और इस तरफ आपको नीचे की तरफ मिल जाएगा पीछे फ्यूल खोलने का। सामने की तरफ MID की बात करी जाए तो सिंपल MID, बीच में आपको स्पीडोमीटर मिल जाएगा। ये शीशा थोड़ा सा गंदा सा है इसलिए ऐसा दिख रहा है, वरना आप नई गाड़ी लेंगे तो ये साफ़ ही होगा। नीचे की तरफ आपको इसमें रेंज मिल जाएगी, कितना किलोमीटर ये चली हुई है। यहाँ पर आपका फ्यूल मिल जाएगा, कितना फ्यूल है। यहाँ पर आपको इंडिकेशन सारी आ जाएंगी कि सीट वेट कंपनी ने लगा रखी है, जिस जो बैठे उसने की नहीं, एमरजेंसी ब्रेक लगी हुई है कि नहीं, और सारे बटन। और यहाँ पर आपको मिल जाएगी एक छोटी सी डंडी, जिससे सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं, ट्रिप पे ट्रिप भी, रेंज कितनी है वो सब। और ऐसा कुछ आपको मिल जाएगा पूरा का स्टेयरिंग आपको मारुति की VXI प्लस में गाड़ी में। और इस तरफ मिल जाएंगे आपको इंफोटेनमेंट के बटन, क्योंकि इंफोटेनमेंट आपको कंपनी प्रोवाइड करा रही है। इस तरफ मिल जाएंगे आपको होर बटन की कॉल काटने के, उठाने के। इस तरफ आपको मिल जाएगा हेडलाइट कंट्रोल करने का। इस तरफ मिल जाएगा आपको वाइपर्स कंट्रोल करने का। और वाइपर आपको सिंपल ही मिलते हैं, कोई भी दूसरे वाले नहीं मिलते महंगे वाले, क्योंकि
वैल्यूएबल गाड़ी है, जितने कम फीचर डाले कंपनी उतने कम में आपको मिल पाएगी गाड़ी। और आपको कोई भी बटन नहीं मिलते हैं, इस तरफ कोई भी बटन नहीं आगे वो कंट्रोल करने का, और यहाँ पर कोई भी आपको क्रूज़ कंट्रोल वगैरह मिलता नहीं है। बीच में आपको 2 AC वेंट मिल जाते हैं। बीच में आपको मिल जाएगी कोड इंफोटेनमेंट स्क्रीन, जो कि नॉर्मल है, जो हर गाड़ी में आती है मारुति की वो है, जिसमें आप एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो आप चला ही सकते हैं। इसके फीचर्स की बात करी जाए तो सबसे पहले यहाँ पर आपको रेंज दिख जाएगी, यहाँ पर म्यूजिक कौन सा चल रहा है वो दिख जाएगा, फ़ोन करने का ट्यूनर कनेक्ट, और यहाँ पर आप डायरेक्ट यहाँ से सेटिंग भी खोल सकते हैं कि आपके कौन से फीचर्स हैं, आपको टाइम बदलना है, क्या टाइम हो रहा है, कि गाड़ी में जब नई गाड़ी होती है तो टाइम बदलने का, ओक्स का, USB से गाने सुनने हैं आपको, ब्लूटूथ से गाने सुन रहे हैं, यहाँ से बैक कर सकते हैं, यहाँ से आवाज़ बढ़ाने का, यहाँ से आवाज़ घटाने का, जैसे गाना चल गया आप यहाँ से आप बंद कर सकते हैं, जहाँ से टाइम आने लग जाएगा। इसको दोबारा ऑन करेंगे तो ये दोबारा ऑन हो जाएगी। नीचे की तरफ आपको 2 पावर विंडो मिल जाएंगी, तो यहाँ से आप पावर विंडो खोल सकते हैं। यहाँ से आपके टर्न इंडिकेटर ऑन हो जाएंगे अगर यहाँ से आप दबाएंगे। नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा ये AC के लिए, AC के वेंट्स, आपको कैसे हवा चाहिए, कहाँ पर चाहिए, ठंडी गर्म, AC ऑन करना है ऑफ करना है, कितनी आपको चाहिए हवा लेवल, और ये आपको मिल जाएगा सर्कुलेशन के लिए। नीचे की तरफ आपको मिल जाएंगे 12 वोल्ट का एक प्लग, और यहाँ पर मिल जाएगा USB और ऑक्स लगाने के लिए जगह। यहाँ पर मिल जाएंगे आपको नीचे थोड़ा जगह फ़ोन रखने की या पैसे वगैरह टिकट रखने के लिए। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे 2 कप होल्डर। इस तरह मिल जाएगा आपको 5 गियर का सेटअप, क्योंकि 1000 सीसी का इंजन आता है तो ये है इसका 5 गियर का सेटअप। यहाँ पर आपको मिल जाएगी हैंड ब्रेक, थोड़ी सी जगह और सेट करने के लिए। इसमें आपको हैंड रेस्ट मिलता नहीं है तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लंबे बंदों के लिए स्पेशली दिक्कत हो सकती है। इस तरफ आपको मिल जाएगा थोड़ी सी और जगह सामान रखने के लिए। SBS एयर बैग की यहाँ पर आपको मिल जाएगी बैंड जी, क्योंकि यहाँ पे एयर बैग यहाँ पर है। उस तरफ आपको एक और डंडी, उस तरफ का ओवरवेम सेट करने के लिए, और यहाँ पर मिल जाएगा आपको AC वेंट। नीचे की तरफ आपको मिल जाएगा एक बोतल होल्डर, स्पीकर। इस गाड़ी में स्पीकर भी आते हैं क्योंकि इंफोटेनमेंट है तो स्पीकर भी आते हैं। इस तरफ आपको मिल जाएगा गेट खोलने के लिए, और कुछ भी नहीं है स्पेशल इस गाड़ी में इस तरफ। और अगर आपको शीशा खोलना है तो शीशा खोलने के लिए बीच में ही दे रखे है, उस तरफ कुछ भी नहीं है। अगर आगे की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा खाली सा आपको धूप से बचाएगा और कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको माइक मिल जाएगा क्योंकि गाड़ी में इंफोटेनमेंट है। इस तरफ भी आपको कोई भी वेंटी मिरर मिलेगा नहीं। यहाँ पर बीच में आपको मिल जाएगी लाइट, हेलोजन लाइट है, और ये मिल जाएगा आपको IRVM पीछे देखने के लिए। और अगर स्पेस की बात करी जाए, मुझे कैसी स्पेस लगी, लंबर स्पोर्ट कैसा है, सब कुछ तो है आपको कम प्राइस में, जैसा आप अफोर्ड कर सकते हैं, जैसा आप सोच सकते हैं कैसा होगा वैसा। ये इतना ज़्यादा कोई स्पेस है नहीं कि आप इधर उधर हाथ फैला सकें, थोड़ी बहुत स्पेस है। और सीट की कंफर्ट वगैरह ठीक है, इतना भी कोई ख़राब नहीं है। आप सीट को आगे पीछे कर ही सकते हैं और रिक्लाइन भी कर सकते हैं ऊपर नीचे, और ऊपर नीचे गाड़ी को कर नहीं सकते, आगे पीछे कर सकते हैं। और जो सीट की कंफर्ट है वो ठीक ठाक है, इतना कुछ खास नहीं है कि और गाड़ियों की तरह। और अगर मैं पीछे की बात करूँ, पीछे की सीट में कैसी कंफर्ट है, तो मैं आगे वाली सीट को अपने हिसाब से वो कर लेता हूँ एडजस्ट की मुझे कैसी की मैं कंफर्ट हूँगा, तो इतने में मैं ठीक ठाक हूँ। और देखो मेरे पैर कैसे लग रहे हैं स्टीयरिंग में। अगर मैं थोड़ी ज़्यादा ड्राइव करूँ इस गाड़ी को तो मेरे पैर भी लग सकते हैं, जिसमें मुझे अनकंफर्टेबल होगा। और पीछे की सीट की बात करी जाए, पीछे कैसा कंफर्ट है, तो मैं आपको पीछे का कंफर्ट दिखाता हूँ। पीछे का कंफर्ट आपको कैसा मिल जाएगा इस गाड़ी में। तो पीछे की कंफर्ट की बात करी जाए, पीछे की तरफ में ऐसा कुछ कंफर्ट मिल जाता है आपको। मैंने आगे की सीट पूरी रिक्लाइन कर सकती थी तो मेरे पैर कितने ज़्यादा लग सकते हैं आप ये देख सकते हैं। पीछे की तरफ आपको कोई भी ऑटोमेटिक विंडो भी नहीं मिलेगी, ऑटो अप ऑटो डाउन, इसलिए यहाँ पर डंडी दे रखी है ओल्ड स्टाइल। और मैंने ये वाली सीट पूरी पीछे कर रखी थी एकदम रिक्लाइन, तो मेरे पैर देखो कितने ज़्यादा लग रहे हैं। तो कंफर्टेबल तो इस गाड़ी में कोई भी नहीं बैठ सकता है। बस ऐसा है कि आपको गाड़ी चाहिए 5 लाख के अंदर अंदर तो आपको ये गाड़ी मिल जाएगी। यहाँ पर आपको थोड़ा सा सामान रखने के लिए जगह, बीच में थोड़ा सा हम्प मिल जाएगा, कोई भी आपको मिलेगा नहीं आर्म रेस्ट कोई भी कप होल्डर के साथ। यहाँ पर आपको मिल जाएगा चिपके हुए ही हेड रेस्ट, आगे की तरफ भी सेम है और ऐसा कुछ है नहीं। पीछे की कंफर्ट की बात करी जाए तो इतनी कुछ खास कंफर्ट है नहीं कि आप सोचेंगे कि आपको बहुत ज़्यादा कंफर्ट मिलेगा। ऐसा कुछ कॉकपिट दिखता है कस्टमर को जो पीछे पैसेंजर बैठेगा। ज़्यादातर ये गाड़ी वो लोग लेते हैं जिनका थोड़ा बजट कम होता है, जो स्विफ्ट तक नहीं पहुंच पाते, बलिनो तक नहीं पहुंच पाते, तो ये गाड़ी ले लेते हैं। और ज़्यादातर टैक्सी में ये गाड़ी ज़्यादा चलती है, इस वजह से ये गाड़ी कुछ ऐसी थोड़ी कॉस्ट कटिंग के साथ मिलती है। और अगर आपको साउंड टेस्ट देखना है इस गाड़ी में, आपको स्पीकर के साउंड क्लैरिटी कैसी है, तो वो इंस्टाग्राम में आप देख ही सकते हैं, मैं उधर आपको अपलोड कर दूंगा कैसी ही कंफर्ट है। और पीछे की बात करी जाए तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा पार्सल ट्रे, जो कि इतनी कुछ खा रही है। 250 लीटर का बूट स्पेस आता है। तो मैं आपको बूट दिखा देता हूँ इसमें बूट कैसी है, बूट स्पेस कितना की मिल जाएगा आपको। यहीं से आप खोल सकते हैं अपना बूट, आप चाबी से भी खोल सकते हैं, यहाँ से भी खोल सकते हैं, यहीं से आप खोल सकते हैं फ्यूल डेट। तो फ्यूल डेट और मैं आपको बूट दोनों ही दिखा देता हूँ कैसा कि आपको मिलेगा।
बूट स्पेस की बात करी जाए तो 250 लीटर का कंपनी प्रोवाइड करेगी बूट स्पेस विद पार्सल ट्रे, जहाँ की आप सामान आप देख ही सकते हैं ऐसा कुछ रखा है। और नीचे की तरफ कोई भी लाइट नहीं मिलेगी आपको, इतना कुछ बूट स्पेस मिलेगा जिससे आप आइडिया लगा सकते हैं कितना की बूट स्पेस होगा। और फ्यूल कैपेसिटी की बात करी जाए तो 35 लीटर का पेट्रोल में आपको फ्यूल कैपेसिटी मिल जाएगी, क्योंकि फ्यूल वेरिएंट है। सीएनजी में भी कंपनी प्रोवाइड कराती है, पर ये जो वेरिएंट है ये पेट्रोल में है। अप टू E20 पेट्रोल इसमें भी लिखा हुआ आ ही रहा है, और यहाँ से आप अपना फ्यूल भरा सकते हैं। और अगर इंजन की बात करी जाए तो इंजन में आपको दिखा देता हूँ इसमें इंजन कैसा आता है। 1000 लीटर का आपको पेट्रोल इंजन जो कि 25-26 की एवरेज निकाल देता है, वो आपको इंजन मिल जाता है। यहाँ पर आपको कोई बटन तो दिखाना रह नहीं गया था, तो ये दिखा देता हूँ। ऐसा कुछ यहाँ से आप सीट को आगे पीछे कर ही सकते हैं, और कोई ऑप्शन आता नहीं है। आपको इंजन दिखाता हूँ इंजन कैसा है। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे वाइपर और एक वॉशर के लिए जगह, ऐसा कुछ सामने से लुक आता है। और अगर इंजन की बात करूँ, ऐसा कुछ इंजन आ जाता है आपको मारुति सुजुकी की VXI प्लस में। सारे वेरिएंट में सेम ही इंजन आता है, जो कि 25-26 की एवरेज अच्छी खासी निकाल देता है, जो कि अगर CNG में लेंगे तो बहुत ज़्यादा एवरेज आएगी, 35 तक एवरेज आप निकाल सकते हैं। एक्साइड की बैटरी आपको कंपनी प्रोवाइड कर रही है। अगर प्राइसिंग की बात करी जाए तो 4,99,000 इसकी एक्स शोरूम प्राइस है, जो कि आपको ऑन रोड आते आते 5.5 लाख 6 लाख रुपए तक पड़ जाएगी। तो ये इतनी ज़्यादा वैल्यूएबल गाड़ी है कि इस गाड़ी का कोई तोड़ ही नहीं है। इसका जो भी कॉम्पिटिशन है, सिट्रोन C3 वगैरह, इसका कंपटीशन है जो कि लोग कम खरीदना पसंद करते हैं। और इसका टियागो का भी कंपटीशन बताया जाता है, पर टियागो थोड़ी एक्सपेंसिव में आ जाती है, थोड़ा 50-60 हज़ार ऊपर आ जाते हैं। अगर आपका बजट है तो 50-60 हज़ार ऊपर आप बढ़ा सकते हैं। पर मारुति अल्टो की बात करी जाए तो इसमें जो फीचर्स हैं, जो पैसे हैं, जो छोटी फैमिली के लिए जो रिक्वायरमेंट है, वो सारी इसमें फुलफिल करा ही रही है कंपनी। साथ में जितना भी प्राइस में आपको ये गाड़ी मिल रही है, वो एक बहुत कम प्राइस है, जिसमें आप अगर किस्त भी कराएंगे, अगर आप EMI पे गाड़ी लेते हैं तो 6-7 हज़ार रुपये आपकी मंथली EMI बन जाएगी, अगर आप 5-7 साल की किस्त करा लेते हैं। तो एक छोटी फैमिली के लिए अगर आपको गाड़ी चाहिए, आप बाइक से परेशान हो चुके हैं, तो ये गाड़ी आपके लिए वैल्यूएबल है। ऐसी बात नहीं है कि इस गाड़ी में आप 4 लोग जा नहीं सकते, कहीं जा नहीं सकते, पर ऐसे है कि आप कंफर्टेबल नहीं जा सकते। आगे के 2 बंदे तो आराम से बैठ जाएंगे, अगर आगे के 2 बंदे अच्छी खासी पीछे करके गाड़ी बैठ गए तो पीछे वाले पूरे एकदम उनके पैर लगेंगे, वो कंफर्टेबल बैठ नहीं सकते। तो उस हिसाब में ये थोड़ी गाड़ी है। अगर आपको सेकेंडरी गाड़ी चाहिए मार्केट में चलाने के लिए, इधर उधर थोड़ा बहुत ज़्यादा एवरेज चाहिए, उस रीज़न में ये गाड़ी बहुत आपको अच्छी मिल जाएगी। और इसकी प्राइसिंग जो आपको है वो 4,99,000 रुपीज़ आपको एक्स शोरूम मिल जाएगी। और साथ में जो इसमें फीचर्स हैं, जो कंपनी प्रोवाइड कर रही है, वो इस पर सेगमेंट में इस प्राइस में कोई करवा भी नहीं सकता है, क्योंकि मारुति है जो कंपनी अपने उसके लिए सोचती है, अपने कस्टमर्स के लिए, इसीलिए वो इतने सालों से चल रही है। साथ में आगे की बात करी जाए तो डिफोगर दिखाना रहेगा, तो आगे की तरफ डिफोगर मिल जाएगा, और पीछे की तरफ आपको कोई भी डिफोगर वगैरह मिलता नहीं है। साथ में और कुछ तो मेरे हिसाब से कुछ रहा नहीं है। और इस गाड़ी को अगर आप अच्छे प्राइस में लेना चाहते हैं तो मैं आपको शोरूम की प्राइसिंग डाल दूंगा, शोरूम कहाँ पर है, कौन सी लोकेशन है, तो उस नंबर पे आप कांटेक्ट करके सबसे बेस्ट प्राइस में इस मारुति सुजुकी की अल्टो को ले सकते हैं। और साथ में अगर आपको कोई भी मारुति सुजुकी अरीना की गाड़ी कोई सी भी चाहिए तो वो भी आप इस नंबर पे कांटेक्ट करके देख ही सकते हैं। तो यही थी पूरी वीडियो मारुति सुजुकी VXI प्लस की फुल फीचर्स, फुल वेरिएंट, क्या क्या इसमें आता है, क्या क्या नहीं आता है, क्या क्या इसकी एवरेज है, और क्यों इसको लेना चाहिए, क्यों नहीं लेना चाहिए, सब कुछ मैंने इस वीडियो में बता ही दिया है। तो आपको कैसी लगी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू सो मच।